हेलो गाइस, तो हम जा रहे हैं साउथ अफ्रीका। अभी झाड़ू लगाना है, पोछा लगाना है, फिर नहाना है। उसके बाद बस पकड़ना है, फिर दिल्ली जाना है। थोड़ा बहुत अटेंडेंस बनने वाला काम है, वो भी करना है। उसके बाद एरोप्लेन पकड़ना है, साउथ अफ्रीका में लैंडिंग करानी है तुम्हारे भाई को। तो अभी जा रहे हैं झाड़ू लगाने के लिए। झाड़ू लगाने के लिए एक गंदी जगह है, देखो सब बहुत गंदी है, बहुत गंदी। पैर हमारे साफ है, केवल जगह गंदी है। चलिए देखो, चलो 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 देखो। 50 बाई 100 की जगह में चलते हैं बाथरूम की तरफ। पहले भिगो के पोंछा लाते हैं लगाने के लिए। ऐसे कैसे रहेगा, वरना फिर कैसे चलेगा। जूतों का स्टॉक है, साइकिल से चलते हैं भैया, इको फ्रेंडली हैं हम। बड़ा फान हो गया है और जल्दी चलेंगे। चलो पहले तो पोछा लगा लेते हैं, झाड़ू कर लेते हैं, बर्तन भी साफ करने हैं वो भी साफ कर लेते हैं, फिर चलते हैं दिल्ली के लिए। ठीक है, तो बाय। हाँ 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 ये कोहरा ही कोहरा, हम आसमान क्यों चाहिए। हम तो सब जरूर लग गया। मुस्कुराइए, दिल्ली में मंदिर तो मुस्कुराने सकते, मास्क लगाए हुए। मुस्कुराओ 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 मुस्कुराओ।